ना रहे। तमाम लोग सेफ जगह पे पहुंच जाए। पानी की सतह जो है ना बहुत आला दर्जे तक जो है ना बढ़ चुकी है। तमाम लोग फौरी तौर पर अपने घरों से मूव करें और सेफ जगह पे पहुंचे। अगर कोई भी बंदा अपने घर में फंसा हुआ है तो वो मेरी आवाज सुन के हमें इत्तला दे ताकि उसको रेस्क्यू किया जा सके। फोर्ट ब्लॉक 25 नंबर